हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल हरिओम टेक्निकल में। दोस्तों, आज का हम वीडियो लाए हैं साइकिल का व्हील अलाइनमेंट और व्हील जंप अलाइनमेंट कैसे निकालें। तो दोस्तों, आज हम आपको वो जानकारी बताएंगे जो कि हमने किसी वीडियो में नहीं बताया है। आज हम आपको अच्छी तरह से समझाएंगे कि व्हील का अलाइनमेंट कैसे निकालें कि जंप भी ना हो और साइड अलाइनमेंट भी ना हो। देख पा रहे हैं दोस्तों, हमने रिम का जाल बना लिया है ये, और इसका स्पोक अभी पूरा लूज है। देख पा रहे हैं पूरा स्पोक इसका लूज है। तो इसको कैसे हम इसको टाइट करेंगे कि हमें अलाइनमेंट निकालने में जंप अलाइनमेंट ना हो और सही से हमारा अलाइनमेंट निकल जाए। देख पा रहे हैं दोस्तों, ये जो हमारा स्पोक पूरा लूज है और यहाँ से दिख रहा है आपको पूरा निपल बाहर की तरफ है। तो हमें सही से अलाइनमेंट निकालने के लिए जाल टाइट करने में ही हमें पूरा इसका मतलब जाल सही से अगर टाइट कर देंगे तो हमारा अलाइनमेंट जो है कम समय में निकल जाएगा और जंप नहीं होगा उसमें। तो यहीं से शुरू होता है जंप का कारण। दोस्तों, हम टाइट करेंगे इसका स्पोक और आपको बताएंगे कैसे टाइट होता है। देख पा रहे हैं दोस्तों, हमने स्पोक रिंच ले लिया है। अब इसको हमें टाइट करना है। तो टाइट करते समय हमें यह ध्यान रखना पड़ता है कि इसका जो स्पोक है एकदम बराबर टाइट हो, पूरा बराबर। अगर आपका जाल पूरा बराबर टाइट होगा तो जंप इसमें कम आएगा। थोड़ा बहुत जंप आता है लेकिन जंप बहुत कम आएगा और आपको अलाइनमेंट निकालने में बहुत कम समय लगेगा, आप परेशानी भी नहीं होगा। चलिए दोस्तों, हम स्पोक को टाइट कर लेते हैं। देख पा रहे हैं इसका जो चूड़ी होता है, स्पोक का चूड़ी जो होता है इसका, ये चूड़ी जो दिख रहा है आपको, इस चूड़ी को हम पूरा कवर कर ले रहे हैं। इधर का स्पोक हम टाइट कर लिए हैं इतना 3 स्पोक, और यहाँ पे चूड़ी पूरा कवर कर लेंगे और यहीं से हम बराबर निशान लगाते जाएंगे पूरा रिम में। पूरा स्पोक के चूड़ी जो होता है उसको हम कवर कर लेते हैं पहली बार में। देख पा रहे हैं दोस्तों, हमने एक बार इसको पूरा राउंड में बराबर स्पोक टाइट कर लिया है। उसके बाद हमें फिर देखना है कि स्पोक इसका लूज है। स्पोक लूज है, अभी टाइट करना पड़ेगा। अभी एक बार इसको और टाइट करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से जहाँ पे स्पोक ट्यूब का होल होता है, जहाँ ट्यूब में भेल लगता है, यहाँ से हम निशान लगा के और इसको एक बराबर एकदम हम देखिए यहाँ पे रिंच पे ध्यान दीजिएगा, स्पोक रिंच पे। हम इसको एक बार ऐसे घुमा रहे हैं, देख रहे हैं, एक बार ऐसे घुमा रहे हैं इसको। ऐसे ही करके सारा स्पोक एक एक बार घुमा के फिर टाइट कर लेंगे बराबर सारा स्पोक। देख पा रहे हैं दोस्तों, हमने स्पोक पूरा टाइट कर लिया है, सारा स्पोक टाइट कर लिया है एकदम बराबर। पूरा स्पोक टाइट हो गया। अब इसका अलाइनमेंट निकालेंगे। हम टाल मशीन ले लिए हैं, टाल मशीन पे इसको चढ़ा लेंगे। टाल मशीन पर हमने चढ़ा लिया है। अब देख पा रहे हैं इसमें कितना अभी लैग है। तो इसका साइड लैग पहले हम निकाल लेंगे। दिख रहा है आपको, यहाँ पे टच कर रहा है उंगली में, यहाँ से यहाँ तक का स्पोक टच कर रहा है, तो उधर का स्पोक हम टाइट करेंगे। यहाँ पे बाएं साइड में जा रहा है इधर की तरफ, इधर का स्पोक टाइट करेंगे।
देख पा रहे हैं दोस्तों, साइड लैग हमारा निकल गया है। अब इसका जंप हम सही करेंगे। जंप को हम यहाँ से देखेंगे उंगली से। देख पा रहे हैं यहाँ से और यहाँ तक, यहाँ पे हमने हाथ का निशान लगा लिया है। यहाँ से यहाँ तक जो रिम है ऊपर की तरफ जा रहा है, तो हम इसको सारा स्ट्रोक जो होता है यहाँ से वहाँ तक का टाइट करेंगे स्ट्रोक। जब इसको टाइट करेंगे तो नीचे की तरफ दबेगा, और जहाँ पे अंदर की तरफ जाता है वहाँ पे लूज करना होता है। यहाँ पे ऊपर की तरफ जा रहा है, तो यहाँ का भी स्ट्रोक हम टाइट करेंगे। यहाँ पे नीचे की तरफ दब रहा है, तो यहाँ से 2 स्ट्रोक जो है हम टाइट लूज करेंगे। बाहर की तरफ जा रहा है। यहाँ अंदर की तरफ जा रहा है। यहाँ 2 स्क्रूप के ऊपर की तरफ रिम जा रहा है, ये दोनों स्क्रूप को टाइट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे रिम नीचे की तरफ दब रहा है, इतना दूर ही नीचे की तरफ दब रहा है, तो ये स्पोक के बीच में आ रहा है, तो इसको हम चोट मार के ऊपर करेंगे। देख पा रहे हैं, एक छोटा हथौड़ी और एक बड़ा हथौड़ी ले लिए हैं हम। उसके बाद यहाँ पे रिम दब रहा है, तो इसको ऐसे लगा के हथौड़ी का लाग और इधर से चोट मारेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे जंप रह गया है बाहर की तरफ। अब जंप हमारा निकल गया है,
देख लेंगे। स्पोक अगर टाइट है तो ठीक है, लूज है तो एक राउंड फिर से इसको हाफ हाफ चूड़ी टाइट कर लेंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा साइड मिला लेते हैं। देख पा रहे हैं हमारा साइड और जंप दोनों ही सही हो गया है। अब ये रिम हमारा कंप्लीट हो गया है। रिम साइकिल में फिट करने के लिए पूरा तैयार है। तो देखा दोस्तों आपने, हमने किस तरह से आपको पूरा जानकारी जो है हमने जंप का और रिम में अलाइनमेंट होता क्यों है और जंप होता क्यों है, इसका हमने जानकारी आपको दे दिया है। अगर इस तरीक़े से आप रिम का जाल बना के और स्पोक टाइट करेंगे तो आपके रिम में जंप नहीं होगा। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।